हेलो हाय नमस्कार वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एक्सप्रेशन क्वीन दिव्या आशा करुँचे समस्ते भलरे थे आम तो भलरे अच्छु जेहेतु आपण मानकर भल पाइबा आम सहित भलरे अच्छे आम भलरे रहीबुनु बा केमिति ब्लॉगटा गोटे चलते गोटे फ्रेश ब्लॉग स्टार्ट करिबा ता आगु गोटे मुझे गोटे मोर स्पेशल ये सब माने ब्लॉगर स्टार्टिंग कहबार गोटे रिजन अच्छी एक्चुअली माने ठंडा तो बहुत वर्षा बहुत होची तो ठंडा प्रबल होची से मुझे कौन करे ना आसिक ये छिड़ा हुए तो छिड़ा है मत भल लगे भल लगिला ही मु ब्लॉगटा ये स्टार्ट करे यहाँ हूँ गोटे माने जेहेतु पूरा माने खोला जगटा अच्छी तो ये छिड़ा है बहुत भल लगे और पूरा रोड जेहेतु देखा जाऊँगी से मुझे छिड़ा हाँपाई प्रिफर करे चलते ताले गोटे फ्रेश ब्लॉग स्टार्ट करवा बहुत यूनिक अच्छी ब्लॉग टी फास्ट टू लास्ट जाए निश्चय देखिए आ बहुत सारा भल पाइबा आम ब्लॉग को देवे स्किप बिल्कुल करेंगे आपणकर भल पाइबा आम सबकि आ गोटे जिनस जो मैंने आम चैनल को नुआ आसुँच प्लीज़ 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 लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करने को बिल्कुल भूलिबेनी आ मन करके जो सब्सक्राइब बटन अच्छी बेल आइकन दबाइला बेले ऑल नोटिफिकेशन को दबाइबे जहाँद्वारा कि आमर जहाँ नुआ अपडेट आसवा आपण मैंने खुशी रे देखिपारे। हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एक्सप्रेशन क्वीन दिव्या आशा करुँची समस्ते भलरे थे आम तो भलरे होचु चलते ताले गोटे फ्रेश ब्लॉग स्टार्ट करवा एक्चुअली आम ए बाहरी गलु समस्ते वेजिटेबल पाई घरे वेजिटेबल अच्छे जेहेतु वर्षा होची काले छतु मिल जाव से आशा चलतु जीवा फिर भी जदि छतु नुह अलग किसी भी मिलगले नहीं कि पलि आसवा चलतु ताले ब्लॉग टी स्टार्ट करवा। धीरे धीरे पड़ी जीव धन ठंडा लगुच बोली ना तुम पापा सहित आग आड़े बस कि मामा सहित पछरे बस चलो हाँ रूम ताला पकड़े चाबी रख लो ना गुड मॉर्निंग कह दिया इे देखिकी कहते ना देखो सोनार पापा जाइए आर साइड को सोना मुझे साइड छिड़ा से पचारिक आसवा एक्चुअली वर्षा एत माने भिड़ आज ना बट ट्राफिक बहुत भिड़ थी आसला बेले से जाइए सब कौन कौन पचारे के लगे कि छतु तो कहीं आखिरे पड़ूनी कौटी भी मुझे कहीं छतु देखी देखा जाओ सियाड़े बॉर्डर थे चलो भैया ये 20 रुपीज़ का दे दीजिए ये 20 रुपीज़ का हाँ कौन नमा मैं जो ये ना सोयाबीन छोटा छोटा लुसी कहला 50 टका बोली आड़े के पचार देखो सोना आ पतिदेव ये कौन करुँच छतु काटुंट आम जो जाइलु मार्केट से नहीं आसचु आम जाइलु कौ छतु आने बट कौन करवा ये तो से छतु मिलूनी से ये छतुरे ही काम चलैवा लगी पड़ो यहाँ कौ छतु कि कौ छतु एटा हाँ बट रख पापा कटुंट कौ छतु एटा कौन हाँ आम आड़े कौन कहती भांगड़ी आ कौन जे जान देखो आम आड़े कौन कहती जो मैंने जानी प्लीज कमेंट रे जनइबे बट आम जानिनु गोटे नुआ छतु नहीं आसचु कराब बोली छतु को लेकिन हलदी पानी पकाई ना नहीं के मो किचन में रखीदे जहाँ जहाँ जो सब वेजिटेबल आसी पर्यंत काढ़ा है सब वेजिटेबल मुझे काढ़ी देखा फ्रिज रे फुल अच्छी हेल्ले भी कौन कौन सब वेजिटेबल नहीं के आसीचु देखो दीटा छतु पैकेट नहीं पलि आसचु कम ना गोटे से हसना पड़ो देखो कौन कौन सब आमर आसी सबुठ स्पेशल एटा हाँ सोना
हो मामा ओके सोना और फोन आइला कार फोन आसला तमरो देखी एडी एडी देखो कौन कौन सब आमर आसी सबुठ स्पेशल एटा हाँ सोना हो मामा ओके सोना और फोन आइला कार फोन आसला तमरो देखी एटा जो माने आज न कले काली कले खराब हो जीव खराब होबनी कोतर जोड़ी भीतर रखबे ना नॉर्मल सिंदी रखले चढ़िबो सोना चलो सब फ्रिज रो पॉलिथिन आना एटा सब रखिबा दियो देखो तो मार्केट रो लो दियो दियो पैसा दवा पे आला हतो 7.5 मत लागु जो केरण मत लागु अभी प्याज काट दो इतना प्याज ढेर कैप्सिकम ढेर काट देना खाली भाज दो कौन कौन पकेबो कहबी प्याज पूरा ए वाला काट दो कैप्सिकम काट दो फिर जो नालियाट ये सॉस अछि जो चिली ना रेड चिली सॉस रेड चिली टमाटो टिके हमरो आ ये टमाटो सॉस ना टमाटो सोया रेड चिली ये चिली जो टमाटो सॉस और चिकन मसला टिके लूण टिके पकाना पर खाली भलो ना फ्राई करना एडा दे दो तो ये करूथले के टिके केने करूथलो केते ओरे प्याज काटी प्याज ना मोले अरे 2 इन 2 प्याज रे केते हेबे हले तुम काट दो 6-7 का काटी ना मैं रुसे बसे देसी ताबरे को हो ठीक अच्छे से देखो जखन जो आनी सोरिष और जीरा डब्बा रखीदेली एबे टिके रोसे घर सोनार पापा रोसे घर पश्चिम माने तार अवस्था पूरा खराब देखे दूचे रोसे घर अवस्था कोंडा नळी बिचाटा सांगे से खावड खाइबो दाना नळी खाइबो नळी नळी देखो अवस्था केन देजो मु एबे क्लीन करला लको मते लागि जेबटा हां उठा टिके देखो हमर एठी तो पोलाव बसी जाइतला रेडी हे गलानी पोलाव एबे छतु करा हवा आठी कौन है एठी हमर इवनिंग पाई जेतु वर्षा पाग हो इवनिंग पाई ओनियन समोसा पाई मसाला रेडी करा होची कमेना संध्यारे खाली करा हबो किया हबो ता आगुरु मसालाटा तार रेडी कर दिया छतु पाई बसी गलानी तेल फुटण दिया सलानी देखो तो केते सारा जो वर्षा होची माने वर्षा तो छाड़ूनी जो दिन टिके भी छाड़ी जाउची माने से दिन सब जगह ड्रेस पत्र सफा करिया ले पड़ुची आपने सब जगह सफा करला को पुनी केते सारा कपड़ा भांगी के रखि पर ले पड़ुची सोनार कोन जाउची से तो खाली खाउची पीउची खेलुची कुलेई होउची उठ उठ सोना तमे मामा को हेल्प करिवो की कौन करबे तमे मामा को हेल्प करिवो की पाको आउ सब आड़े केमती कौन जो मैंने मो ब्लॉग देखुंट सीआड़े केमती कौन माने वर्षार पाग अच्छी कमेंट निश्चय जनातु कि माने वर्षा कौन कौन माने हैरान होती ना क्या क्या को माने वर्षार फायदा भी किए उठाऊँ कमेंट निश्चय जनातु देखो एत सारा कपड़ा भांगिक रखा लोक मैंने मनुष्य नाके दम सोना कहते मामा रुह मुझे ब्लॉग बनैबी मैंने सोनार बहुत इंटरेस्ट ना धन मोर बहुत इंटरेस्ट मामा मोर टिके बन किसी सोना मामा मोर टिके बन कौन ना ना छतु तमें सब पकेल मु खाली छाणिकी रखी जो ये करती मुझे कल कि सोना उठ कौन कर सोना आज तुमको खाइबा दिया हबनी तुम आज दुष्ट होच के बेसी नाटक मु बेसी नाटक करछ ना तू बेसी नाटक करछ मु कम नाटक करबी हां 1:30 पाखे पाखे मत देखो जे छतुटा हवा ପାଇଁ टाइम লাগিব ना हां एगुड़ा सुखी नहीं आहुरी एटा एगुड़ा उदा उदा एटी लागुछ
बेबी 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 ନାଇଁ ମ ଏଇ ଯୋଉ ଗୁଡା ଚେୟାର ରେ ଥିଲା Baby. ଯୋଉଗୁଡା ତମେ ଫିଙ୍ଗିଲ Baby. କେଡି କମାଇ କରିଦେଇଛ ବୋଲି ହେଇ ଗୁଡା ଏଠି ଉଦା ଉଦା बेबी ଲାଗୁଛି बेबी बेबी କହୁଛି ମୁଁ ଶୁଖିନି ମିଛଟାରେ ଖାଲି ଫିଙ୍ଗି ପକଉଛ ଡ୍ରେସ୍ ଗୁଡା ମା ଜାଣିନି କି ଏରା ଶୁଖିନି ନହେଲେ ମୁଁ ଭାଙ୍ଗିକି ନେଇକି ରଖିନଥାନ୍ତି लूडा लूडा ଅଦ୍ଭୁତ ମଣିଷ ସମସ୍ତେ କହୁଛି ମୁଁ ଶୁଖିନି ସୋନାର ପାପାର ବୁଦ୍ଧି ସୁଦ୍ଧି ବୋଲି କିଛି ନାହିଁ ତମେ କାହାକୁ ବେଶୀ ଭଲ ପାଅ मामा को ଆଉ ସବୁଠୁ କମ ଭଲ କାହାକୁ ପାଅ पापा वाला पाऊनी ତୁ ପାପାକୁ ଭଲ ପାଉନୁ ହଉ ଭଲ ହେଇଛି पापा कुआ कुआ କଣ କହିବି ପାପାକୁ तुमको प्यार कर भी नहीं ହଁ ତମେ ଖାଲି ମାମାକୁ ଭଲ ପାଉଛ ଓକେ ଓକେ ଠିକ ଅଛି कर दियो କାହାକୁ ଦେଖେଇଦେବି ସୁନ୍ଦରୀ ସୁନୁକୁ କେତେ ତେଲ ଦେଇଛ ଭଲ ଲାଗୁଛି ଯେ ଏ ଭଗବାନ କି ରାଗ फिर आगो ବୋପା ମା ପାଣି ଜୋନା ପାଣି ଆଣ ରାଗ ପ୍ରବଳ ହେଇଛି तो पानी आनी ବାକି ଟେଷ୍ଟ ଲାଗୁଛି ବାକି ରାଗ ପ୍ରବଳ ହେଇଛି ତେଲ ପେଚେ ଲୁଣ ବି ଲାଗିଛି ତେ ଆଉ ଟିକେ ସିଝିବ ଦେଖନ୍ତୁ ରେଡ଼ି ହେଇଗଲା ଆମର ପଲାଉ ଆଉ ଡାଲି ଆଜି ଆକ୍ଚୁଆଲି ଦହି ନାହିଁ କମାଣି ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଥଣ୍ଡା ହେଇଛି ସେଥିପାଇଁ ଦହି ନାହିଁ ମୋ ଛତୁ ବି ରେଡ଼ି ହେଇଗଲା ସୋନା ଆସ ଜଲ୍ଦି ଆସ ହଁ ତମେ ଫୁଲେଇ ହୁଅନି ଜଲ୍ଦି ଆସ ଟେଷ୍ଟ ଲାଗୁଛି ନା ଛତୁ ହଁ ଧରଲି ଖାଇପାରିବନି ନା ବିଲକୁଲ ବି ରାଗ ପ୍ରବଳ ନାଇଁ ରାଗ ନାହିଁ ମାନେ ଶୁଣିଦେଲେ ତତେ ଗୋଟେ ବାହାନା ବାଜି ମିଳିଗଲା କହିବା ପାଇଁ ରାଗ ଅଛି ଆସ ତଳକୁ ଆସ ଜଲ୍ଦି ଆସ ଏଇଠି ତତେ ଥରେ ଗୋଟେ ଜିନିଷ ମତେ ନାଟକ କରନା ଖେଳେଇନା ମତେ ଭଲ ଲାଗେନି ରେ ଦେଖନ୍ତୁ ଏଇଟା ଯେଉଁ କହୁଥିଲି ମସଲା ରେଡ଼ି କରୁଥିଲି ଆଜି ଅନିଅନ୍ ସମୋସା ବନାଇବା ପାଇଁ ସେଥିପାଇଁ ମୁଁ ମଇଦା ଖାଇସାରିଲା ପରେ ମଇଦା ଚକଟିକି ଏବେ ରଖିଦେଲି ସମୋସା ପାଇଁ ଯେଉଁ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଏଇଟା ଅଲଗା ଟାଇପ୍ର ସମୋସା କରାହେଉଛି ମୁଁ କହୁଛି ଆପଣଙ୍କୁ କେମିତି କରାହେଉଛି ତ ସେଥିପାଇଁ ମୁଁ ଯେଉଁ ଦେଖାଉଥିଲି ଆପଣଙ୍କୁ ଏବେ କି ମୁଁ ଦଳିକି ରଖିଦେଇଥିଲି ମଇଦା ଏବେ ସୋନାର ପାପା ତାକୁ ରୁଟି ଟାଇପ୍ର ବନେଇ ଦେଉଛନ୍ତି ମୁଁ ଏବେ ସେକିଦେବି ତାକୁ କ'ଣ ପାଇଁ ନା ଶୁଖିଯିବ ଜଲ୍ଦି ନ କଲେ ସେଥିପାଇଁ 2 ଜଣ ହିଁ ଦରକାର ତ ସେ କହିଲେ ମୁଁ ସେକିବିନି ତମେ ମୁଁ ବନାଉଛି ତମେ ସେକ ଏବେ ସେକି ଦେଇକି ତାକୁ ରଖିଦିଆହେବ ତାପରେ ସନ୍ଧ୍ୟାରେ ତାକୁ ବନା ହେବ ଦେଖନ୍ତୁ ରୁଟି ସେକିଲା ଭଳିଆ ତାକୁ ଏବେ ସେକି ଦିଆହେବ କିଛି ନାହିଁ ତମକୁ କ'ଣ କିଏ କହୁଛି କାହାକୁ କହୁନାହାନ୍ତି ହାଇ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍ ବୋଲୋ हाय फ्रेंड्स ହାଉ ଆର୍ ୟୁ आई लव यू ହାଉ ଆର୍ ୟୁ आई लव यू ହଁ हाय ନମସ୍ତେ नमस्ते ହଁ ଦେଖନ୍ତୁ ସୋନାକୁ ସମସ୍ତେ ଆଶୀର୍ବାଦ କରନ୍ତୁ ସେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମୁଣ୍ଡିଆ ମାରୁଛି ମୁଁ ତାକୁ କହିନି ସେ ନିଜେ ନିଜେ ମୁଣ୍ଡିଆ ମାରୁଛି ଏ ସାଇଡ୍ ଗୁଡ଼ା କ'ଣ କରାହେବ ଦେଖନ୍ତୁ କେମିତି କଟିଂ କରାହେଉଛି ସାଇଡ୍ର ୱେଷ୍ଟ ନା କ'ଣ ଆଉ ସମୋସାର ସେପ୍ ବନଉଛ ସମୋସାର ସେପ୍ ବନଉଛ କି କ'ଣ ଏତକରେ ବନା ହବ ଆଉ ସେତକ ପକା ହବ ସେତକ ୱେଷ୍ଟ
ହଉ ଥାଉ ତମେ ଏବେକା ମଲମଲ ହବା ଦରକାର ନାହିଁ ପରେ କରାହବ ତମେ ଏବେକା ଉଷ ହବା କିଛି ଦରକାର ନାହିଁ ସେଇଟା ୱେଷ୍ଟ ହେବା କି ନା ହବା କୁହ ହଉ କାଁ କୁହ ସେଇଟା ଜାଣିଲି ସେଇଟା କାଁ କରାହବା ଏଇଟା ଏଇଟା କାଁ କରାହବା ସାଇଡ଼ଟା ମାନେ ଡର କ'ଣ ଧରିବି ଏଇଟା କ'ଣ କରିବ ମିଛ ମିଛିକା କାଟିଂ କରୁଛ କ'ଣ ସେଇଟା ସେ ସମସ୍ୟା ଭିତରେ ଦେବ ମସଲାଟା ମିଶେଇକି ହଉ ତମେ ଯାହା ଯାତ୍ରା କରିବା କଥା କରୁଥ ଆମେ ମା ପୁଅ ଏବେ ଯାକେ ଟିକେ ରେଷ୍ଟ କରମୁ ଦେଖନ୍ତୁ ଏ ମସଲାରେ ଏବେ ସବୁ ଗୋଟେ ମିକ୍ସ କରାହେବ ହେ ତମେ ନିଜେ ନିଜେ ଏଇନା ଗୋଟେ ୟୁନିକ୍ ଟେକ୍ନିକ୍ ବାହାର କରିଛ କି ଏମିତି ମିଶାଯାଏ ହଁ ମିଶାଯାଏ ତ ଫ୍ଲପ୍ ନୁହେଁ ତ ପ୍ଲାନ୍ हाय फ्रेंड्स आज आम तैयारी समोसा माँ को रेडी हो गले खाइबा धन देखे हमको केन कोन कथा कहि देखंतु हमर ओनियन समोसा रेडी हो जाय सोनार पापा भी देखुथिले ठीक ठाक अच्छे खराब ना अच्छे ना कि आउटे क्रिस्पी दरकार होला आउटे छान दे हां खाओ आपन सुखा है भल बेस तेल हिन ना क्रिस्पी दरकार होला आउटे छान ना हम था न देखंतु रुसी जाई जंदे से कोच ठंडा है बंदे छान दो जे गरम गरम क्रिस्पी बळा टमाटर ना खाओ सुखा है से ऑयल खाबानो और जे होबनी आरो रा छान भया था और ये होबनी देखंतु सोना गुस्सा जाई जंदे कमेना तांको फास्ट पापा न दे कि मामा को देले बोली देखो तमे गुस्सा हाँ गुस्सा नहीं तमें तो फुले है कि कमें कौच देखते से वर्षा दिन जेहेतु थला ठंडा हो जाता बोली सोनार पापा कहले आउ थे टिके जाकि फ्राए करदे से जाकि आउ थे फ्राए करदे सोना तमें कौन जो खाऊन रे आम खाऊ मु सबुदिने गरम पानी एबे 2 दिन हेलानी आमे गरम पानी पीउछु माने फुटा पानी कमे ना ठंडा प्रबल होचे पूरा पाग भी खराब रहउची सेति पई जो माने को घर भी छोटो छुआ अछंती कि बड़ मान को भी ठंडा होचे एबे जंदी माने ये पाग खराब होचे एक्वागार्ड पानी हेले भी गरम करके पानी पियंतु जो मान ठंडा देह जो मान देह रे तो नॉर्मल पानी जाउची किछि प्रॉब्लम नहीं तो से आम गरम करके सोनार पापा से माने दिन रे भी से फ्रीज पानी मिक्स करके पिउछन बट आम 2 जण नुह सोना तो केवे केवे भंडे होगी टे मागी दिए मुझे तो बिल्कुल मत जाचिले भी मुझे पीएनी ठंडा पानी तो ताहले एबे सोनार पापार मीटिंग सरला आम जाके लंच सॉरी डिनर पाटो के लंच बाहर जाए डिनर करूँ तागर मुझे कही रखुची जो मैंने आम चैनल को नुआ आछंती प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करने को बिल्कुल भूलिए प्लीज़ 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 आउ जो मैंने आम ब्लॉग टी देखुं प्लीज स्किप न करके पूरा फास्ट लास्ट जाए देखंतु सब्सक्राइब करंतु प्लीज प्लीज आउ थे कहूँ सब्सक्राइब करने को बिल्कुल भूलंतुनि चलते ताले ये ब्लॉग टी एंड करवा बाय बाय गुड नाइट नेक्स्ट ब्लॉग को वेट कर था तो एक्चुअली मत आज भोक ना से क्या भी बेसी भोक ना कमेना जानी आम समोसा बन के खाई देलु से भजा आउ रुटी ही खाली गरम गरम होती ये देखो गरम पानी मुझे बसई भावुए रात कौन गरम पानी बसुची कौन ना सोना को मत जेहेतु पूरा ठंडा होती कौन करुँची ना मु